गेम्स खेल के मेरा कीबोर्ड ख़राब हो गया, तो मैंने कहा चलो उसको खोल के देखते हैं क्या है इसके अंदर। सबसे पहले मुझे इसके सारे की कैप्स निकालने पड़ेंगे। की कैप्स निकाल दिए सारी। मसला मेरे कीबोर्ड में ये था कि क्योंकि ना यहाँ वाले कीबोर्ड में इस्तेमाल करके ना तो इनसे एक दो कीज़ ख़राब हो गई थी, तो मैं जो ये वाली कीज़ निकाल के यहाँ पर डाल दूँगा और यहाँ वाली उठा के यहाँ पर डाल दूँगा। कीबोर्ड को मैंने खोला था, मगर इसकी ना अगर आप इसका स्विच चेंज करें तो आपको सोल्डर करना पड़ेगा, टांके लगाने पड़ते हैं वो। तो कीबोर्ड में अपने यहाँ पे दुकानदार के पास ले गया था बाहर, तो उसको मैंने चेक कराने के लिए बोला, तो उसने देखा तो कहता है तो मुझे नहीं आ रहा समझ के क्या करना है, और उसकी कंप्यूटर की दुकान थी। 1 घंटे के बाद हो गया मेरा तैयार। कीबोर्ड को ऑन करके देखते हैं, क्योंकि मैंने इसको सारा खोल दिया था, इसके अंदर जो बोर्ड था ना वो भी निकाल दिया। LIKE and subscribe.